कृष्णा। चलो चेक करें आपके पार्टनर के क्या मैसेज आ रहे हैं। प्लीज है ना जी, क्लेम कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। कैसी लगती है बताइए। फर्स्ट मैसेज क्या है देखते हैं। मूड ऑफ है आपके पार्टनर का भी किसी ना किसी बात को लेके मूड ऑफ है। सांवले सलोनी, शायद आप सांवले कलर के हो पर आपके पार्टनर को आप काफी पसंद हो, जैसे भी हो तारीफ कर रहे हैं आपकी। तुम बहुत भावुक और भोली हो। हमने खामोश रह के भी देख लिया है, तेरी आवाज आती है हर सांस में। आपके पार्टनर का मैसेज है। तुम्हारा दिमाग बहुत तेज है, आपके पार्टनर आपके दिमाग की तारीफ कर रहे हैं। घर वालों ने तुम्हारे साथ नहीं रहने देंगे। प्यार करता हूं पर रोज प्रूफ नहीं कर सकता। आपके पार्टनर बोल रहे हैं कि वो प्यार तो करते हैं पर रोज प्रूफ नहीं कर सकते। अनब्लॉक प्लीज माय लव। आपके पार्टनर का मैसेज है कि अगर आपने ब्लॉक किया तो अनब्लॉक कर दो। परिस्थिति हमारे पक्ष में नहीं है। आपके पार्टनर का मैसेज है कि परिस्थिति अभी आप लोग के पक्ष में नहीं है। कार्मिक पार्टनर जो भी उनकी लाइफ में अभी है वो कार्मिक है। तुम मेरी खुशी हो, आपके पार्टनर की आप खुशी हो। इसी प्रकार